औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद अब्बास शाह है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेडिसन इन्फो एट अब्बास। व्यूज़, आज जो प्रोडक्ट मैं आपके लिए लेकर आया हूँ इसका नाम हाइप्लार सिरप है। ये एक कफ़, कोल्ड और फ्लू सिरप है। ये एक कंप्लीट फैमिली सिरप है, यानी इसको घर का हर फर्द इस्तेमाल कर सकता है, चाहे वो मर्द हों, बच्चे हों, बूढ़े हों या औरतें, इसको सब इस्तेमाल कर सकते हैं। व्यूज़, इस सिरप को सर्ल फार्मा बनाती है। ये एक मल्टीनेशनल कंपनी है और ये IBL हेल्थ केयर का एक ग्रुप है। व्यूज़, अगर इसकी कंपोजिशन देखें तो इसमें पेलरगोनियम एक्सट्रैक्ट 20 mg है। ये एक दरख्त से हासिल किया जाता है जो साउथ अफ्रीका के जंगलों में मिलता है। व्यूज़, अगर इसके इस्तेमालात में देखें तो इसको छाती की जकड़न, खुश्क खांसी या बलगमी खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। इसको गले की ख़राश में इस्तेमाल किया जाता है। इसको गले की आवाज़ को ख़राब होने में इस्तेमाल किया जाता है। इसको नाक के बंद होने या नाक के बहने में इस्तेमाल किया जाता है। व्यूज़, अगर इसके फ्लेवर की तरफ आएँ तो इसका फ्लेवर कड़वा नहीं होता। इसमें ब्लैकबेरी फ्रूट फ्लेवर है। ये एक खुश्क जायका सिरप है जिसे बच्चे और बड़े आसानी से पी लेते हैं। ये एक शुगर फ्री सिरप है, यानी कि इसको डायबिटिक पेशेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये 120 ml के पैक साइज़ प्लास्टिक की बोतल में स्टोर से मिल जाता है। व्यूज़, जैसे दूसरे खांसी के सिरप में गनुदगी होती है, यानी कि उनको पीने के बाद नींद आने लग जाती है, तो व्यूज़ हाइप्लार नॉन सेडेटिव सिरप है, यानी इसे पीने से नींद नहीं आती और आप अपने काम आसानी से कर सकते हैं। व्यूज़, अगर इसकी डोजेज की बात करें तो बड़ों में 1 चाय का चम्मच सुबह, दोपहर, शाम इस्तेमाल किया जाता है और बच्चों में यानी 6 से 12 साल तक के बच्चों में 1 चाय का चम्मच सुबह और 1 शाम दिया जाता है। व्यूज़, इतने अच्छे सिरप की अगर हम प्राइस की बात करें तो इसकी कीमत सिर्फ़ 198 रुपये है। व्यूज़, यहाँ पर वीडियो को वाइंड अप करेंगे हम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।